हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे और अच्छे रहना। आज हमारे पास आया है वॉशिंग मशीन का एक काम। देखते हैं क्या होता है। जैसे हम लोग कस्टमर के घर पहुंचे, कस्टमर ने बोला हमारा डोर एरर आ रहा है। देखते ही हम लोगों को मालूम पड़ गया कि इसका डोर सेंसर खराब हो चुका है। तो अभी डोर सेंसर को हम लोग इसको चेंज करेंगे, उसके बाद फिर दिखाते हैं कैसे इसको चेंज किया जाता है। जैसे ही हम लोगों ने डोर सेंसर को स्विच चेंज किया, उसे कस्टमर बोला कि हमारा वॉशिंग मशीन लास्ट स्पिन टाइम में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन करता है। तो देखते हैं क्यों वाइब्रेशन कर रहा है। ये दोनों को चेंज करने के बाद तुरंत ही इसका वाइब्रेशन जो है ठीक हो जाएगा। और कस्टमर से ले लेंगे हम पैसे, फिर जाएंगे अपने घर।